Namaskar, I'm Harpreet Kaur and I welcome you all to our live and interactive session. Aap hame dekh rahe hain hamare e-vidya channel number 9 par. That means ke session hamare class 9 ke students ke liye hai. Aur aaj ka jo subject hai, wo hai science. Isme jo topic humne liya hai, wo hai Why Do We Fall Ill? Part 2. अगर इस टॉपिक से जुड़े आपके कोई भी क्वेश्चंस हैं तो आप हमें कॉल कर सकते हैं, हमें ईमेल लिख सकते हैं. इससे पहले कि हम आपको फ़ोन नंबर्स बताएं, हम आपको इंट्रोड्यूस कराते हैं हमारे एक्सपर्ट से. आज हमारे साथ हैं मिस्टर सुशील कुमार. ही इज़ पीजीटी बायोलॉजी फ्रॉम केंद्रीय विद्यालय एम्बेसी ऑफ इंडिया फ्रॉम काठमांडू नेपाल. वेलकम टू द सेशन सर. यस मैम, गुड आफ्टरनून. गुड आफ्टरनून जी. तो व्यूवर्स, अगर आप सर से कनेक्ट करना चाहते हैं, अपने क्वेश्चंस पूछना चाहते हैं, तो आप हमें फ़ोन कर सकते हैं. फ़ोन नंबर है 8800440559. साथ ही साथ आप हमें ईमेल भी लिख सकते हैं विद योर क्वेरीज, सजेशंस एंड फीडबैक. और ईमेल आईडी है dth.class9@cieet.nic.in. तो चलिए अपने सेशन को हम आगे बढ़ाते हैं. और जैसे कि टॉपिक मैंने आपको बताया, व्हाई डू वी फॉल इल पार्ट टू, इसका मतलब हम इसका पार्ट वन पहले कर चुके हैं. सर, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि प्लीज़ आप हमारे स्टूडेंट्स को, हमारे व्यूअर्स को थोड़ा सा रीकैप ज़रूर दें कि हमने पार्ट वन में क्या डिस्कस किया था. यस, थैंक यू मैम जी फॉर इंट्रोड्यूसिंग मी जी. सो डियर स्टूडेंट्स, इन द लास्ट सेशन you all are well aware that what is health and what is disease, and for that I have given so many of the conditions that are necessary for the good health, like the good physical and social environment, good economical condition, social equity and harmony. So when a person has capability to do work, the person feel efficient to take decision and work accordingly, the person remain in sound mental condition, the person remain free from any disease, the person does not suffer from any tension. So we can say that he is healthy. There are the 5 F that we have discussed, that is the we should remain from the flies or cover the food, so that we should control the flies, as well as protect the water source for contamination and treat and store water, that is the flood. And as well as we should wash our hand properly so that our fingers, our palm remain clean. We should eat the clean vegetable and fruits and avoid open defecation, as well as there should be the proper drainage system, treatment of water, or we can say our house fluid should be removed properly. And in the last session, we make a sensitize about that when a disease occurs. So there are so many conditions arises, you will feel so many problems associated with the disease. We have also discussed about the type of disease and on the basis of the CBIT, as well as how long the disease persists. The disease may be acute disease or chronic disease. You all are aware that acute disease are short-lived disease like cold, cough, typhoid and cholera, as well as chronic disease is the disease which lasts for long term or long time, like diabetes, like tuberculosis, like elephantiasis, etc. There are some other diseases like infectious disease, means the disease which is spread from an infected person to a healthy person from the air, water, food, vector, physical contact, as well as sexual contact. And there are so many diseases. I have given you example like measles, typhoid, cholera, tuberculosis, malaria, etc. On the other hand, there are non-infectious diseases. You all are well aware that the disease which are not spread from the one person or one infected person to the healthy person easily, like beriberi, rickets, scurvy, diabetes, cancer, hypertension, that is high blood pressure, etc. We have also discussed about there are so many causes of the disease,
and like virus, bacteria, fungi, protozoan, and these all are collectively known as pathogen. As well as if our poor health or we are under malnourishment condition or under poor nourishment condition, so we may suffer from the disease. Malfunctioning of our body parts also result in a disease, as well as nowadays, like in the most part of the country, like in Delhi or like in Lucknow or like in Ghaziabad or Noida or Chennai, there are environmental pollution is a serious threat, and it is also causing so many sort of the disease. Like there are genetic disorders also causing problems to we people. So in the previous session we discussed like there are so many pathogens like virus, bacteria, fungi, protists and parasite, etc. Or some organisms are kept in a category that are known as microorganisms. And microorganisms we may not be able to see by the naked eye. So in the last session, you all are well sensitized that there are some symptoms as well as signs are seen during a disease. And today's session, we will discuss about the next aspect of the disease, like in detail, what are the disease which are caused by the virus, like viruses causes the common cold, like influenza, like measles, like chickenpox, like hepatitis A, B, C, D, and E, and commonly known as jaundice, is one of the viral disease, as well as acquired immunodeficiency syndrome, that is AIDS, etc. There is one group of the disease students that are caused by the bacteria, like cholera, typhoid, tuberculosis, tetanus, anthrax, food poisoning, plague, etc. So these all disease which I am mentioning you, these all disease are caused by the bacteria. There are so many fungal infection which are taking place in our body, like itching of the skin, like dandruff, like the middle ear infection, like the aspergillosis. So many diseases were caused by the fungus, and you all are well remembering there was a disease known as black fungus or mucormycosis. So that is you came to know during the corona pandemic, and is bimari ne hame aur aapko kafi had tak daraya bhi tha. There are some diseases which are caused by the protozoans, like the plasmodium that causes the malaria, kalajar, amoebic dysentery, as well as sleeping sickness. So these are diseases are caused by the protozoan. There are so many worms which are also affecting us. There are the worms that lives in our intestine as endoparasite. You all are well aware, you all are well known. It as endoparasite that is known as Ascaris, that is known as roundworm. So these are also causing the intestinal infection, as well as there is one of disease that result in the swelling of our limbs, like elephant foot. So it is known as elephantiasis, or Hindi mein kehte hathi paon or phil paon. Right. I would request you to hear, please tell us something about this disease, which was not less than an epidemic some years back. It was SARS. It was some kind of acute respiratory syndrome, if I'm not wrong. So was it a viral disease, a fungal or a bacterial disease? Yes, ma'am. As you mentioned that SARS. So SARS is a short form of the severe acute respiratory syndrome. Hmm. It is a viral respiratory disease. Actually, this disease is caused by a SARS-associated coronavirus family or coronavirus. It was first, SARS was first identified at the end of February 2003 during an outbreak that emerged in China and spread to four other countries. Later on, other form of the SARS we have also experienced. One of the disease that causes so many problems to we people, that is the new COVID-19 virus, that is the coronavirus. So these all comes under the SARS
family. Okay. And there is also one associated form of the disease, MERS, Middle East Respiratory Syndrome. Hmm. So these all viruses are the RNA virus, and these viruses usually causes the respiratory system related disease, and people feel so many problems in the context of the respiratory system. Okay. So yes, ma'am, as you have mentioned, so I would like to make aware our students that disease may spread through air, like there is the common cold that is usually found in the month of the October, November, when the we switch from the summer season to the winter season, or we can say the rainy season to the winter season. So common cold as well as tuberculosis is also spread through the air. Pneumonia is also spread through the air, through the water droplet, or we can say the droplet infection takes place through the water. Some disease may be spread like the cholera, like the amoebic dysentery, etc. And through vectors. So vectors are some of the agent that spread the disease from the infected to the healthy one. Like the there are so many mosquito nowadays. There is a disease that is much more prevalent in the most of the northern India, that is known as dengue, as well as chikungunya, as well as some people are suffering from the malaria. Mm-hmm. So these all disease are spreaded by the various mosquito, like either anopheles or female anopheles, that is responsible for the spreading the disease of the malaria. Or there is a disease that is known as dengue or chikungunya. So it is spread by the actually dengue and chikungunya is a viral disease. It is caused by the virus. So the virus is spread by the tiger mosquito or Aedes aegypti mosquito. In case of chikungunya, the mosquito that is spread, this disease is known as Aedes albopictus. So these are the different sort of the कह सकते वेक्टर्स हैं. देयर आर सम मोर वेक्टर्स लाइक फ्लाइज व्हिच आर रिस्पांसिबल फॉर स्प्रेडिंग द डिजीज ऑफ टाइफाइड एज वेल एज ट्यूबरकुलोसिस. इट मे बी स्प्रेड बाय द फ्लाइज. डायरिया, डिसेंट्री एटसेट्रा आर आल्सो स्प्रेडेड बाय द फ्लाइज. देयर आर द डिजीज. यस मैम. राइट सर. यस. सो मैम, देयर आर द सम डिजीज व्हिच आर स्प्रेड थ्रू द सेक्सुअल कॉन्टैक्ट लाइक सिफिलिस, gonorrhea, HIV/AIDS. So these disease can also spread through the sexual contact with the or we can say the unprotected sex with the diseased person, as well as through the blood transfusion or we can say the mother to the her child during the pregnancy. If the blood transfusion takes place without the checking or without the making sure that it is of the healthy person, or if diseased person blood is transfused into the healthy person, then disease may occur. So there are so many ways, like direct contact by air, by indirect contact, by food, by mosquito, by insect, as well as there are some animal also spread or responsible for causing disease, like rabid animal, like dog, or like a monkey or a squirrel is also behind the spreading of the rabies virus, which account for the hydrophobia. So there are so many agents which spread the disease. There are organ specific and tissue specific manifestation we are seen in the disease. So usually disease causing microbe enter the body by different means and go to the different organs and tissue. Like the microbes which enter through the nose or our respiratory pathway are likely to go to the lungs, and like bacteria which causes the tuberculosis of the lungs, as well as there are the microbes which enter through the mouth are likely to stay in the gut. That is the bacteria which causes the typhoid, or liver bacteria which causes the jaundice. So there is popular story in the medical history that it belonged to the typhoid. There was a lady known as Typhoid Mary. Actually, she was the Mary Mellon. So she usually
keeps on doing the job of the food making in the various family in the USA. So, जब वो अपना खाना बनाने दूसरों के घर में जाती थी, लेकिन उनकी पुअर हाइजीन थी, वो अपने साफ सफाई का हाथ नहीं रखती, ध्यान नहीं रखती थी, तो उनके वो एसिम्प्टोमेटिक कैरियर थी, डेट इज द टाइफाइड बैक्टीरिया को वो कैरी करती थी, बट उनके अंदर सिम्टम नहीं थे, कोई ऐसे लक्षण नहीं आते थे, लेकिन वो अपने अंदर उस बैक्टीरिया को कैरी करती थी, लेकिन वो जाने अनजाने दूसरों के घरों में जब खाना बनाने गई तो ये देखा गया कि बहुत सारे घरों में, जिन जिन घरों में वो खाना बनाने गई, उन घरों में टाइफाइड बीमारी फैल गई। ये इस बात से पता चलता है कि बच्चों, अगर हम अपने सफाई नहीं रखेंगे, हाथों की सफाई नहीं रखेंगे, अच्छे से हाइजीन नहीं रखेंगे, तब हम निश्चित ही लोगों को बीमारी फैला सकते हैं। विशेषकर हमें जब भी किसी भी खाने को लेना है तो उसको ये इंश्योर करना है कि वो कहीं ना या फ्लाई से या बैक्टीरिया से इन्फेक्टेड ना हो। यूजुअली हम सील बंद या ऑथराइज शॉप से वो खाना लें, और विशेषकर आप लोग जब खेल कूद के आए तब लंच टाइम में अपनी स्कूलों में हाथों को जरूर धोएं, या फिर जब आप वॉशरूम से आए तब भी अपने हाथों को जरूर धोएं। वायरस विच कॉजेज एड्स इंटर द बॉडी थ्रू द सेक्सुअल ऑर्गन ड्यूरिंग द सेक्सुअल कॉन्टेक्ट एंड स्प्रेड थ्रू द लिम्फ टू ऑल पार्ट ऑफ द बॉडी एंड डैमेज द इम्यून सिस्टम। सो इन केस ऑफ द HIV इन्फेक्शन यूजुअली द इम्यून सिस्टम गेट अफेक्टेड एंड पीपल आर प्रोन टू अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन। कई सारे इन्फेक्शन, खांसी भी हो सकता, बुखार भी हो सकता है, और बिना किसी रीजन के वेट लॉस होने लगेगा, नाइट स्वेटिंग होगी, बहुत सारी परेशानियां एक साथ देखी जाएंगी। इवन ट्यूबरकुलोसिस को भी देखा जाता है HIV पर्सन में। तो HIV वायरस जब हेल्दी पर्सन को अफेक्ट करता है बच्चों, तो उनकी जो इम्यूनिटी होती है, रोग से लड़ने की जो अंदरूनी क्षमता होती है, वो प्रभावित होती है। विशेषकर जो टी लिम्फोसाइट सेल्स होती हैं वो प्रभावित होती हैं, और इसकी वजह से अब जो व्यक्ति को HIV इन्फेक्शन होता है, तो वो व्यक्ति फिर कई सारे अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन, जो रोज मदा में हमें बहुत सारे पैथोजन रोज हमें और आपको मिलते, लेकिन हम और आप लोग बीमार नहीं होते, क्योंकि हमारा जो इम्यून सिस्टम है वो बहुत मजबूत है, वो सतर्क है, लेकिन HIV इन्फेक्टेड पर्सन का इम्यून सिस्टम वीक हो जाता है। ऐसे ही कुछ वायरस ऐसे होते हैं जैसे कि जो कि जापानी इंसेफ्लाइटिस जैसे ब्रेन फीवर के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, और ऐसे ही कुल मिला के हम कह सकते हैं कि बहुत सारे माइक्रो वायरस, बैक्टीरिया, फंजाई हमें और आपको बीमारियां फैलाते हैं, और उन्हें हम सबसे बड़ी बात है बच्चों, नेकेड आई से नहीं देख पाते, उनको देखने के लिए हमें माइक्रोस्कोप की जरूरत होती है, और तभी हम पता कर पाते हैं। इसलिए जब कोई बीमारी हो तो उसके लिए आप डायग्नोसिस जरूर कराएं, पैथोलॉजी आसपास हो या गवर्नमेंट का हेल्थ सेंटर हो तो वहां जाके बीमारी के बारे में पता करें कि आप किस प्रकार के पैथोजन से अफेक्टेड हैं, किस प्रकार से पैथोजन से इन्फेक्टेड हैं। अब बच्चों हम लोग बात करेंगे ट्रीटमेंट की, कैसे हम अपनी बीमारियों का इलाज करें। तो ट्रीटमेंट ऑफ इन्फेक्शन डिजीज कंसिस्ट ऑफ टू स्टेप, दे आर रिड्यूस द इफेक्ट ऑफ द डिजीज। मतलब सिम्टम्स जो आपको है, मान लीजिए किसी व्यक्ति को सिर दर्द हो रहा है या बदन दर्द हो रहा है या बुखार आ रहा है, तो कुछ दवाइयां ऐसी दी जाती हैं जो उन सिम्टम्स को कम करेंगी, और दूसरे प्रकार के ढंग है जिसमें हम इलाज करने का जो एक प्रिंसिपल है, सिद्धांत है, जिसमें कि माइक्रोब को किल किया जाता है, उनको जो बीमारी करते हैं। तो इसमें अगर हम देखें तो टू रिड्यूस द इफेक्ट ऑफ द डिजीज, तो इसमें हम ऐसी दवाएं लेते हैं जो कि जैसे फीवर हुआ, पेन हुआ, लूज मोशन हुआ, तो लूज मोशन को कम कर देंगे ये, और व्यक्ति को अब थोड़ा सा कहते हैं कि वो जब मान लीजिए जब वो कंजर्व कर पाएगा अपनी एनर्जी, अपने वाटर को, अपने फ्लूड को कंजर्व कर पाएगा, उसे राहत मिलेगी। दूसरे हैंड में हम देख सकते हैं कि हम कुछ ऐसी दवाइयां लेते हैं जिन्हें हम एंटीबायोटिक्स कहते हैं, और ये दवाएं जाके जो माइक्रोब्स होते हैं, विशेषकर बैक्टीरिया होते हैं, उनकी या तो संख्या को कम करती हैं या फिर उनको बिल्कुल ख़त्म कर देती हैं, या तो उनकी सेल वाल डैमेज कर देंगी या फिर उस बैक्टीरिया को ही मार डालेंगी। तो इस प्रकार से हमें और आपको बीमारियों से एक प्रकार से इलाज करने में सहायता मिलती है। सर मैं आपको यहाँ पर थोड़ा सा इंटरप्ट करूँगी और क्वेश्चन पूछना चाहूँगी। हमने अक्सर देखा है कि
जब भी किसी को थोड़ा सा फ्लू हुआ, कोल्ड हुआ या बुखार हुआ, लोग अपने आप ही बिना डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के एंटीबायोटिक्स ले लेते हैं. सो एंटीबायोटिक्स एक्चुअली क्या होते हैं एंड हाउ डू दे वर्क, इसके बारे में थोड़ा सा बताएं. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये हर व्यक्ति को जानना जरूरी है कि जो एंटीबायोटिक्स होती हैं, यूजुअली एक प्रकार की ऐसी दवाएं होती हैं जो एंटी माइक्रोबियल सबस्टेंस, मतलब एक प्रकार की होती हैं जो यूजुअली बैक्टीरियल डिजीज के अगेंस्ट काम करती हैं. जी, हम कह सकते हैं कि इट इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट टाइप ऑफ द एंटीबैक्टीरियल एजेंट फॉर फाइटिंग द बैक्टीरियल इन्फेक्शन, एंड एंटीबायोटिक मेडिकेशन आर वाइडली यूज इन द ट्रीटमेंट एंड prevention of such infection. So they may either kill or inhibit the growth of bacteria. So either antibiotic kill or inhibit the growth of bacteria. But जैसा मैम ने अभी आपने बताया मैम कि लोग जाने अनजाने एंटीबायोटिक्स को लेते रहते हैं, जिन जगह एंटीबायोटिक्स की जरूरत नहीं, वायरस वाली बीमारी है वहां भी एंटीबायोटिक्स ले लेते हैं, या एंटीबायोटिक का प्रॉपर पूरा उसका कोर्स नहीं करते. मान लो डॉक्टर ने लिखा कि सुबह शाम आपको 5 दिन तक लेना है, तो तब वो पूरा नहीं लेंगे. या किसी व्यक्ति को देखा कि उसको इस प्रकार का कोई बीमारी हुई, उनसे मिलती जुलती उन्होंने वो दवा ली थी, तो वही दवा वो लोग रिपीट कर देते हैं. तो इसकी वजह से जाने अनजाने उनके शरीर में एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस डेवलप हो जाता है, और ये बहुत खतरनाक बात हो रही है आज के दौर में. आज वैज्ञानिक, हमारे चिकित्साकर्मी इस बात को पता करने में लगे हैं कि बहुत सारी ऐसी बीमारियां हैं जिनको सही करने के लिए कई कई एंटीबायोटिक का उपयोग किया जाता है, और तब भी बीमारियां सही नहीं होती हैं. NDM1 न्यू दिल्ली मेटलो बीटा लैक्टमेज एक ऐसा खतरनाक जो कि एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस देखा गया है भारत में, उसको लेके अभी बहुत सारी रिसर्च चल रही है. तो कुल मिला के आपको बच्चों सतर्क रहना है, बिना डॉक्टर की सलाह के, बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन से इंटरनेट पर नहीं पढ़ना है, किसी के बताई हुई बात पे नहीं भरोसा करना है, और प्रॉपर ढंग से दवाओं को लेना है. और आपकी जागरूकता के लिए 18 से लेके 24 तारीख तक पूरी दुनिया में इसी माह है नवंबर महीने में एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस के ऊपर या एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस की जागरूकता हेतु एक सप्ताह भी मनाया जाता है, इसी महीने में मनाया जाएगा. और तब तमाम गतिविधियां हमारी भारत सरकार की अलग अलग गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन के अंतर्गत जो भी चिकित्सा संबंधी संस्थान है और WHO करेंगे आपकी जागरूकता के लिए. तो अपने स्वास्थ्य को बचाए रखना बहुत बड़ी बात है बच्चों, क्योंकि कहा जाता है कि अगर हेल्थ आपकी अच्छी है तो आप सब कुछ कर सकते हैं. सबसे बड़ी आपकी जो पूंजी है, जो सबसे बड़ा आपका वेल्थ है, वो आपकी हेल्थ ही है. सो हम कह सकते हैं कि, और इसलिए हम आपको बार बार जोर देते हैं कि कोशिश ये करिए कि बीमारियां हो ही ना, मतलब अपने आप को प्रिवेंट करिए. तो इसके लिए क्या कर सकते हैं हम, पब्लिक हाइजीन इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट फॉर प्रिवेंशन ऑफ इन्फेक्शन ऑफ द डिजीज. सो प्रॉपर एंड सफिशियंट फूड फॉर एवरीवन विल हेल्प इन द अवॉइडिंग ऑफ द डिजीज. आप साफ सुथरा भोजन लीजिए, हेल्दी भोजन करिए, एयरबॉर्न डिजीज से आप अपने आप को बचाइए, कोशिश करिए क्राउडेड एरिया में ना जाएं. इस समय अगर आपके शहर में पॉल्यूशन ज़्यादा है तो आप मास्क का इस्तेमाल करें, अपने आसपास पानी का छिड़काव करें, पेड़ पौधों को लगाएं, और अगर आपके आसपास मॉस्किटो बॉर्न बीमारियां ज़्यादा हैं जैसे मलेरिया, चिकनगुनिया, तो मॉस्किटो नेट का इस्तेमाल करें, ये सबसे अच्छा होता है. मच्छरदानी का प्रयोग करें, क्योंकि अगर आप मच्छरदानी का प्रयोग नहीं करेंगे तो फिर आप कुछ ऐसी दवाओं का इस्तेमाल करेंगे घर में मच्छरों को मारने के लिए, और वो भी देखी गई है कहीं ना कहीं से आपके स्वास्थ्य को प्रभावित करती हैं. Absolutely. सर, आप इतनी अच्छी आपने इन्फॉर्मेशन आप दे रहे हैं, इतनी टिप्स हमारे साथ शेयर कर रहे हैं हमारे व्यूअर्स के साथ और बच्चों के साथ स्पेशली, कि आई एम श्योर कि सिर्फ अगर इन चीज़ों का ही ध्यान रख लिया जाए तो हम अपने आप को काफ़ी बीमारियों से बचा सकते हैं. अपनी हाइजीन का आप ध्यान रख लें, अपने सराउंडिंग्स की जो सैनिटेशन है, क्लिनलीनेस है, उसका ध्यान आप रख लें तो आप काफ़ी बीमारियों से बच सकते हैं. सर, हमारे पास समय बहुत कम रह गया है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि आप ब्रीफली आप इस सेशन को रैप अप कर लें, और जो भी आप एक लास्ट मैसेज या लास्ट इन्फॉर्मेशन देना चाहते हैं सर, प्लीज़ दे दें. बिल्कुल मैम, मुझे रैप अप करने के पहले ये लास्ट टॉपिक थोड़ा सा 1-1.5 मिनट में जल्दी से बता दूं मैं अपने बच्चों को कि एक स्पेसिफिक वे होता है प्रिवेंशन का, जिसमें कि हम आप भारत सरकार के द्वारा या स्कूलों कॉलेजों में वैक्सीन को लेकर जागरूकता फैलाई जाती है. वैक्सीन जो होते हैं ये हमें बहुत सालों से हमारे माता पिता या हमको बचाती आई हैं, बहुत सारी बीमारियों से हमें वैक्सीन ने सुरक्षा दी, जिसको आम भाषा में टीका कहते हैं. वैक्सीन जो होती है
ये हमें इम्यूनिटी प्रोवाइड करती है फ्रॉम इन्फेक्शियस डिजीज, जैसे डिप्थीरिया, पर्टुआसिस, टिटनेस, ये तीन बीमारियों के प्रति हमें आपको बचाती आई है. आपको बच्चों बचपन में ये लगी होगी डिप्थीरिया, पर्टुआसिस, टिटनेस की, ऐसे ही मीजल्स की वैक्सीन, ऐसे ही पोलियो की. और वर्तमान समय में आपने जी वजह से हम और आप लोग अपने जीवन को बचा पाए. और तो और जब बच्चों आप छोटे थे तो अब आपको रोटा वायरस की वैक्सीन दी गई थी. तो ये वैक्सीन जो होती है ये हमारे इम्यून सिस्टम के साथ मिलके काम करती है और हमारे इम्यून सिस्टम को मजबूत करती है. कुल मिला के ये समझिए क्योंकि वैक्सीन में जिस माइक्रोब के प्रति वैक्सीन बनाई जाती उसकी कमजोर अवस्था को एटेन्यूएटेड फॉर्म, किल्ड और कमजोर वीकेंड फॉर्म डाल दी जाती, जिसके अगेंस्ट हमारी बॉडी विशेष प्रकार की प्रोटीन बनाती जिन्हें हम एंटीबॉडीज कहते हैं. और वो एंटीबॉडीज हमारे शरीर के लाने में मदद करती है. मेमोरी सेल में एक प्रकार की सूचना इकट्ठी हो जाती है और जब रियल बीमारी होती है तो पहले बनी हुई सूचना के आधार पर एंटीबॉडी जो बने थे और फिर दोबारा और बनते हैं और इस प्रकार से हम विग्रसली जाके लड़ पैथोजन के अगेंस्ट, उस माइक्रोब के अगेंस्ट, और वैक्सीन हमें और आपको बीमारियों से बचाती है. कुल मिला के आप स्वस्थ रहें ऐसी हमारी कामना है. और सबसे लास्ट में मैं बताऊं बच्चों कि बहुत सारे ऐसे वैज्ञानिक प्रयोगों के द्वारा ये बातें सिद्ध हो गई हैं. जैसे एक माइक्रोब था हेलिकोबैक्टर पाइलोराई. सर हमारे पास समय बहुत बहुत कम रह गया है. सर मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि अब सेशन हमें यहाँ पर रैप अप करना होगा, लेकिन आप जो इन्फॉर्मेशन देना चाह रहे हैं वो इतनी इम्पोर्टेंट है सर कि मैं रिक्वेस्ट करूंगी हम इस सेशन का पार्ट 3 भी जरूर करें. सर नहीं बस खत्म हो गया मैम. एक बैक्टीरिया के बारे में बताना था जिसके बारे में वैज्ञानिकों ने ये बात सामने लाई कि उस बैक्टीरिया के इन्फेक्शन से हमें गैस्ट्रिक अल्सर हो जाता है और कभी कभी कैंसर कंडीशन हो जाती. पहले लोग मानते थे कि स्ट्रेस की वजह से ऐसा होता है, पेट खराब हो जाता, अल्सर या गैस्ट्राइटिस हो जाती है. लेकिन दो वैज्ञानिक थे जिनको बाद में नोबेल प्राइज भी मिला. एक वैज्ञानिक थे बैरी मार्शल एंड रॉबिन वारेन. इन्होंने बाकायदा दिखाया और उस बैक्टीरिया को पी के दिखाया और देखा कि उनको ये परेशानी पैदा हुई. सर आई एम सो सॉरी सर, वी कैन नॉट कंटिन्यू विद दिस सेशन. अब हमें रैप अप करना होगा. और सर हम थैंक यू मैम. जी धन्यवाद देते हैं आपको आपके कंट्रीब्यूशन के लिए. सर थैंक यू सो मच. सो व्यूअर्स हम इस सेशन को यहाँ पर रैप अप कर रहे हैं. और आपको बता दें अब से कुछ ही देर में आप देखेंगे हमारा दूसरा सेशन जो उर्दू विषय के अंतर्गत है और टॉपिक रहेगा एक आरजू. इस सेशन को यहीं पर रैप अप करते हैं. दिस इज मी हरप्रीत कौर टेकिंग लीव ऑफ यू. नमस्कार.